गाइस ये मेरे पास एक Realme C33 फ़ोन है और इसमें कोई भी मीडिया चालू करें, यूट्यूब चालू करें, फेसबुक चालू करें, वीडियो प्ले करें, इसमें आवाज़ नहीं आता है। यहाँ तक कि किसी के कॉल भी आ रहा है तो आवाज़ नहीं आ रहा है। तो देखते हैं कि ये ठीक हो पाता है हमसे या नहीं हो पाता है। आप वीडियो में बने रहें। यदि आपके मोबाइल में भी ये प्रॉब्लम है तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, हो सकता है कि ये प्रॉब्लम हम सॉल्व कर पाएँ। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इस सेटिंग को इसके चेक करेंगे कि यहाँ पर इसका सेटिंग जो है कहीं उल्टा पुल्टा तो नहीं हो चुका है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम वॉल्यूम अप बटन को दबाएंगे और यहाँ से ये 3 बटन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम, रिंग एंड नोटिफिकेशन वॉल्यूम सब कुछ एकदम फुल है। इसके बावजूद भी ये कोई भी आवाज़ नहीं करता है। यहाँ तक कि चलिए मैं आपको YouTube चला कर दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए YouTube का आवाज़ भी हम फुल कर देते हैं। यहाँ पर कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है। यहाँ पर देखिए ये कोई आवाज़ नहीं कर रहा है दोस्तों। तो अब दोस्तों एक बार हम इसे रीस्टार्ट करके चेक कर लेते हैं कि ये ठीक होता है कि नहीं। उसके बाद फिर से हम रीसेट करेंगे इसको। तो सबसे पहले इसके स्टार्ट बटन मतलब कि ये फिंगर लॉक वाला और सबसे ऊपर वाला बटन दबाएंगे एक साथ। तो यहाँ पर हमें ऑप्शन दिख जाएगा रीस्टार्ट का। तो यहाँ पर हम रीस्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली ये मोबाइल फिर से दोबारा रीस्टार्ट हो चुका है। अब इसको हम देखते हैं, कोई भी यूट्यूब या कोई चलाकर देखते हैं आवाज़ आता है या नहीं आता है। तो यूट्यूब पर आते हैं। इधर गया यूट्यूब, यहाँ पर है। तो गाइस अब हम इसके कोई ऐप चला कर देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए यूट्यूब पर हमने आपको दिखाया था फर्स्ट में कि आवाज़ नहीं आ रहा था। तो अब देखते हैं कि आवाज़ आ रहा है या नहीं आ रहा है। कोई भी हम वीडियो प्ले कर लेते हैं। तो आपने देखा दोस्तों कि आवाज़ आ रहा है, बिल्कुल सही है, सही हो चुका है।